वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत खास है और फ्रेंड्स आज होने वाला है हमारा साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स आज हम करने जा रहे हैं इंटेक्स बॉम्ब का साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स इससे पहले मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा। सो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको क्वालिटी का पता लग पाएगा। और फ्रेंड्स मेरे हिसाब से अभी तक हमने जितने इंटेक्स के प्रोडक्ट टेस्ट करे उसमें से सबसे बेस्ट वाला फ्रेंड्स यही वाला है। अगर आप बेस लवर है और इंटेक्स लवर है तो डेफिनेटली आप इसे परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स सॉन्ग सुनाने से पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। फ्रेंड्स इस पे आप SD कार्ड को लगा सकते हैं, ब्लूटूथ से आप अपने फ़ोन को इसके साथ पेयर कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप टीवी, PC, लैपटॉप, टैबलेट के साथ भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं और इसमें हमें FM भी मिल जाता है। अब फ्रेंड्स इसके आपको आउटपुट्स के बारे में बता देते हैं। फ्रेंड्स इसका जो टोटल आउटपुट हमें मिलता है वो है 86 वॉट्स RMS का। फ्रेंड्स जो सबवूफर है वो हमें 50 वॉट्स RMS का मिलता है, जिसमें 6.5 इंच का सबवूफर लगा हुआ है। अब फ्रेंड्स अगर हम स्मॉल स्पीकर्स की बात करें फ्रेंड्स वो 18 वॉट्स के हैं और जो उनमें स्पीकर लगा हुआ है वो है फ्रेंड्स 3 इंच का। सो जो टोटल आउटपुट है फ्रेंड्स होम थिएटर की वो है 86 वॉट्स RMS का। सो फ्रेंड्स देख लीजिए हमने अपना फ़ोन निकाल लिया और उसका ब्लूटूथ ऑन कर दिया है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स थोड़ा सा टाइम लग रहा है और देख लीजिए इंटेक्स बॉम्ब करके लिखा हुआ आ गया है। सो देख लीजिए पेयरिंग हमने स्टार्ट कर दी है। फ्रेंड्स प्लीज़ अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए और देख लीजिए फ़ोन हमारा कनेक्ट हो गया है।
think he's been way bound to the die. Always taking chances, all those conversations. Don't know if I'll make it, don't know why he even tried it. Say, oh, I am a believer. Oh, don't know where I'll be if I'm not free to take a lead. Oh, I am a believer. Oh, some believe my fever, I don't flee. बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर फ्रेंड्स आपका कोई डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं आपको उसका आंसर कर दूंगा। अब फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं अपने एक्सपीरियंस की, फ्रेंड्स जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ऑसम है। मतलब बेस भी आपको इसमें, मतलब जो सबसे अच्छी बात है वो इसका बेस जो है ना वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्प है। मतलब आपको अगर आप FND में देखते हैं तो FND का A521X मॉडल जो है सेम उसी की तरह इसका भी बेस है। साउंड क्वालिटी जो है वो भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, लाउडनेस भी सही है, बट क्लियरिटी थोड़ी और अच्छी हो सकती थी। अगर क्लियरिटी थोड़ी और बढ़िया मिलती तो इस होम थिएटर का कोई तोड़ ही नहीं था। सो फ्रेंड्स बस यही थोड़ा सा ड्रॉबैक लगा कि क्लियरिटी थोड़ी और अच्छी मिल जाती तो मजा आ जाता। अदरवाइज प्रोडक्ट काफी बढ़िया है। बेस लवर और इंटेक्स लवर के लिए तो खास तौर पर ये प्रोडक्ट है। सो फ्रेंड्स हमारे भी एक्सपीरियंस और हमने अभी तक जितने इंटेक्स के प्रोडक्ट टेस्ट करे उन सब में से ये सबसे हमें बेस्ट लगा है। सो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। वहां पर जो भी वीडियोस आनी होती है हम पहले ही अपडेट कर देते हैं। सो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।